प्रश्न एक मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंध के लेखक कौन है ऑप्शन ए हजारी प्रसाद द्विवेदी ऑप्शन बी विद्यानिवास मिश्र ऑप्शन सी कुबेरनाथ राय ऑप्शन डी रामचंद्र शुक्ल सही उत्तर है ऑप्शन बी विद्यानिवास मिश्र प्रश्न नंबर दो संगीत का कार्यक्रम सुनने कौन कौन गया था ऑप्शन ए लेखक और उनकी पत्नी ऑप्शन बी केवल मेहमान कन्या ऑप्शन सी लेखक के मित्र ऑप्शन डी लेखक का पुत्र और मेहमान कन्या सही उत्तर है ऑप्शन डी लेखक का पुत्र और मेहमान कन्या प्रश्न नंबर तीन बच्चों के न लौटने पर गृहिणी की प्रतिक्रिया क्या थी ऑप्शन ए वहां उद्विग्न हो और नाराज हुई ऑप्शन बी वहां सो गई ऑप्शन सी वहां संगीत सुनने चली गई ऑप्शन डी वह खुश थी सही उत्तर है ऑप्शन ए वहां उद्विग्न और नाराज हुई प्रश्न नंबर चार सीता का क्या भिगने की आशंका गीत में जताई गई है ऑप्शन ए साड़ी ऑप्शन बी बाल ऑप्शन सी सेनुर्वा ऑप्शन डी गहने सही उत्तर है ऑप्शन सी सेनुरवा प्रश्न नंबर पांच काशी में रामलीला शुरू होने से पहले किसकी पूजा की जाती है ऑप्शन ए धनुष की ऑप्शन बी मुकुट की ऑप्शन सी रथ की ऑप्शन डी लक्ष्मण की सही उत्तर है ऑप्शन बी मुकुट की प्रश्न नंबर छह लक्ष्मण का दुपट्टा किसका उपलक्षण है ऑप्शन ए प्रहरी की जागरूकता का ऑप्शन बी आलस्य का ऑप्शन सी अमेरिका ऑप्शन डी वैराग्य का सही उत्तर है ऑप्शन ए प्रहरी की जागरूकता का प्रश्न नंबर सात भरत अयोध्या के पास रहकर भी राम से अधिक क्या थी ऑप्शन ए शक्तिशाली ऑप्शन बी चिंतित ऑप्शन सी सुखी ऑप्शन डी निर्वासित सही जवाब है ऑप्शन डी निर्वासित प्रश्न नंबर आठ मेहमान लड़की कृष्णा की आंखों में क्या था ऑप्शन ए खुशी ऑप्शन बी कायरता ऑप्शन सी क्रोध ऑप्शन डी गर्व सही उत्तर है ऑप्शन बी कायरता प्रश्न नंबर नौ लेखक के बच्चे वापस कब घर आए ऑप्शन ए रात बारह बजे ऑप्शन बी अगले दिन ऑप्शन सी सुबह चार बजे के करीब ऑप्शन डी रात को सही उत्तर है सुबह चार बजे के करीब प्रश्न नंबर दस विद्यानिवास मिश्र जी ने किस विद्या विश्वविद्यालय में कुलपति के रूप में कार्य किया था ऑप्शन ए दिल्ली विश्वविद्यालय ऑप्शन बी इलाहाबाद विश्वविद्यालय ऑप्शन सी वाराणसी विश्वविद्यालय ऑप्शन डी गोरखपुर विश्वविद्यालय सही उत्तर है वाराणसी विश्वविद्यालय प्रश्न नंबर ग्यारह विद्यानिवास मिश्र किस प्रकार के निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध है ऑप्शन ए व्यंग निबंधकार ऑप्शन बी ललित निबंधकार ऑप्शन सी वैचारिक निबंधकार ऑप्शन डी मनोवैज्ञानिक निबंधकार सही उत्तर है ऑप्शन बी ललित निबंधकार प्रश्न नंबर बारह निबंध की शुरुआत में लेखक के मन की स्थिति कैसी है ऑप्शन ए प्रसन्न ऑप्शन बी क्रोधित ऑप्शन सी उत्साहित ऑप्शन डी बेहद उदास सही उत्तर है ऑप्शन डी बेहद उदास प्रश्न नंबर तेरह लेखक के घर मेहमान के रूप में कौन आई थी ऑप्शन ए उनकी बहन ऑप्शन बी एक महानगरीय कन्या ऑप्शन सी उनकी शिष्या ऑप्शन डी दादा नानी सही उत्तर है ऑप्शन बी एक महानगरीय कन्या प्रश्न नंबर चौदह संगीत का कार्यक्रम सुनने लेखक का पुत्र और कन्या कितने बजे गए थे ऑप्शन ए रात नौ बजे ऑप्शन बी शाम छह बजे ऑप्शन सी रात 10 बजे ऑप्शन डी दोपहर 3 बजे सही उत्तर है रात नौ बजे प्रश्न नंबर पंद्रह विद्यानिवास मिश्र सभी माताओं की तुलना किसके साथ करते हैं ऑप्शन ए सुमित्रा के साथ ऑप्शन बी कुंती के साथ ऑप्शन सी पार्वती के साथ ऑप्शन डी कौशल्या के साथ सही उत्तर है ऑप्शन डी कौशल्या के साथ प्रश्न नंबर विद्या विद्यानिवास मिश्र के अनुसार अब के समय में घर कैसे हो गए हैं ऑप्शन ए झोपड़ी ऑप्शन बी बगीचा ऑप्शन सी मसान ऑप्शन डी मंदिर सही उत्तर है ऑप्शन सी मसान प्रश्न नंबर सत्रह सीता अपने जुड़व जुड़वा बच्चों का मुख कैसे निहारती है ऑप्शन ए सुखी लकड़ी जलाकर अंजोर करके ऑप्शन बी चांद की चांदनी से ऑप्शन सी सूरज के प्रकाश से ऑप्शन डी पानी के प्रतिबिंब में सही उत्तर है ऑप्शन ए सूखी लकड़ी जलाकर अंजोर करके प्रश्न नंबर अठारह लेखक के अनुसार आने वाली पीढ़ी पिछली पीढ़ी का क्या समझ नहीं पाएगी ऑप्शन ए दुख ऑप्शन बी ममता की पीड़ा ऑप्शन सी ज्ञान ऑप्शन डी अनुभव सही उत्तर है ऑप्शन बी ममता की पीड़ा प्रश्न नंबर 19 लेखक के अनुसार अब के समय क्या देखना दुस्सह हो गया है ऑप्शन ए झरना ऑप्शन बी मंदिर ऑप्शन सी मसान ऑप्शन डी नदिया और सरोवर सही उत्तर है ऑप्शन डी नदिया और सरोवर प्रश्न नंबर सीता का मन क्या करने को करता है ऑप्शन ए अयोध्या वापस जाने को ऑप्शन बी अपमान की ज्वाला में कूद पड़ने को ऑप्शन सी राम को माफ करने को ऑप्शन डी तपस्या करने को सही उत्तर है ऑप्शन सी राम को माफ करने को